Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. This is Abdul Malik Hashmi and you are watching my YouTube channel. For more videos, please subscribe my YouTube channel and leave your comments below. हमारे पास अभी 26वीं जो आवाज़ है short A sound, short A sound, 26th phoneme, 26वीं आवाज़ हमारे पास इंग्लिश में ए। इसको लिखा कैसे जाता है इंग्लिश में? इसके दो स्पेलिंग है, ए सिंगल ए के साथ और ए यू के साथ। ए यू के साथ जो मिसाल हमारे पास है वो लाफ या लैफ, अमेरिकन में लैफ, ब्रिटिश में लाफ। ए की मिसाल हैट, हैट। इंग्लिश में सिंगल ए जो है वो एक ख़ास पैटर्न में आता है, एक ख़ास पैटर्न, इसको कहते हैं CVC पैटर्न वर्ड्स। CVC से मुराद C से मुराद कॉन्सोनेंट, V से मुराद वाउल और C से मुराद कॉन्सोनेंट, यानी ऐसे अल्फाज जिनमें पहला हर्फ कॉन्सोनेंट हो, दूसरा हर्फ वावल हो और तीसरा हर्फ कॉन्सोनेंट हो। तीन हर्फी, 3 लेटर्ड वर्ड्स, ये बहुत ज़्यादा इंग्लिश में पाए जाते हैं और ये आसान है। अब शॉर्ट वावल की CVC पैटर्न की कुछ मिसालें देखते हैं। आप मेरे साथ पढ़ें, CAB। अब इसकी आवाज़ एब, ए की आवाज़ ए, तो यहाँ क्या बनेगा? कैब, डैब, गैब, जैब, लैब, मैड, पैड, सैड, बैग, लैग, बैन, फैन, पैन, रैन। कुछ और एग्जाम्पल हम देखते हैं शॉर्ट वावल की CVC पैटर्न के अलावा AU की शक्ल में, जैसे लाफ या लैफ, अमेरिकन में कहेंगे लैफ, ब्रिटिश में कहेंगे लाफ, एक्ट, एबिकस, एसिड, एडजेक्टिव या डी साइलेंट है, एडजेक्टिव, एंड ये शॉर्ट ए की आवाज़ है लेकिन ब्रिटिश इंग्लिश में इसको आ पढ़ते हैं, आंट, अमेरिकन में बोलते हैं एंट, एक्स। स्पेलिंग का डिफरेंस अमेरिकन एंड ब्रिटिश इंग्लिश में, AX ये अमेरिकन स्पेलिंग है, क्योंकि ई इस पर साइलेंट है, पढ़ा नहीं जा रहा, तो अमेरिकन ने ई को हटा दिया। ब्रिटिश स्पेलिंग जो है इंग्लिश में इस तरह लिखे जाएंगे AXE, दोनों ठीक शुमार होते हैं, अमेरिकन सिर्फ AX लिखते हैं। तो ये थी शॉर्ट ए की साउंड, ए। आज के लिए इतना काफ़ी। Thank you for watching my video. Please do subscribe my YouTube channel. For more videos, please click the bell icon.